अभी परसों उसका घर खाली था, उसके घर गया था, कड़ल करके आया हूँ। कडल? वो क्या होता है? कड़ल नहीं पता? अबे लेटे लेटे हक करने को कड़ल कहते हैं। अच्छा। अरे ये देख, वो पहले चौड़े में लेट जाओ जैसे जनकपुरी में तुम्हारे बाप का राज हो, ठीक है? फिर शाहरुख की तरह बाहें खोल लो। आजा आजा मेरे पास आजा। अब ना आंख बंद करके इमेजिन कर कि जो उसका सर है ना वो तेरे कंधे के ऊपर है।